गाइस, तो ये जो हमने पैकेज मंगाया था पोर्ट्रॉनिक की तरफ से रिप्लेसमेंट का, तो ये हमारा आ चुका है। तो हम ये देख सकते हैं अभी पोर्ट्रॉनिक्स का पैकेज हमारा कैसा आया था, ये बताएगा। तो पोर्ट्रॉनिक्स हमने ये कॉर्ड ऑर्डर किया था। ये जो कॉर्ड ऑर्डर किया था हमने, ये कुछ 200 या 300 का कुछ ऑर्डर किया था। तो ये जो था ये वर्किंग बंद करने लग गया था। तो उन्होंने मेल भेजा था हमें कि अगर आपको रिप्लेसमेंट चाहिए तो आप इसको पीसेस में काट दीजिए। तो मैंने ऐसे काट दिया था, आप देख सकते हैं। कुछ 6 to 7 पीसेस में कहा था उन्होंने। तो हमने ऐसा काटा, उन्होंने मेल भेजा था। 6 to 7 पीसेस में हमने काट दिया था, आप ये देख सकते हैं। 6 to 7 पीसेस में काटने के बाद उन्होंने मेल सेंड करने को बोला, हमने ये मेल सेंड कर दिया। तो उसके बाद हमारा जो है हमने फ़ोटो सेंड कर दिया। तो उन्होंने हमारा जो है ये रिप्लेसमेंट शेड्यूल कर दिया, वो डायरेक्टली हमारे पैकेज घर पर डिलीवर हो गई। तो ये देख सकते हैं आप, ऐसे कॉर्ड्स को कट करने पड़े। ओके, तो ये कॉर्ड्स कट करने के बाद वो मैं अपना आप मेल शेड्यूल कर देते आपने रिप्लेसमेंट शेड्यूल कर देते। ओके गाइस, तो यार तो ये जो है ये हमने कॉर्ड ऑर्डर किया था, राइट, बताया था हमने। ये यहाँ पे अभी 399 है। ये जो था USB था, प्रीपेड लिख दिया यहाँ पे, जो कि प्रीपेड उन्होंने कर दिया था, राइट। ये प्रीपेड कर दिया था उन्होंने, हमने 399 का ऑर्डर किया था, ये तो प्रीपेड था। ओके, तो अभी हम इसको कट कर सकते हैं, राइट। चलो भाई, तो ये सब देख सकते हैं। और कभी आज तक तो अभी तक मुझे इनका कुछ ऐसा ये मिला नहीं है कि प्रॉब्लम। ये देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है माइक्रो केबल 49, ऐसा कुछ तो लिखा है। एक्सपेक्टेड ड्यूरेशन ऑफ प्रोसीजिंग 180 डेज, ऐसा कुछ तो लिखा है इन्होंने। और या राइट, ये जो है ये जो था ये तो अभी ये कॉर्ड है, इसका जो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये कनेक्ट की तरफ से है, मतलब पोर्ट्रॉनिक्स का ब्रांड है। तो अभी हम इसको ओपन करेंगे। ओके, तो या जस्ट लेट्स ओपन इट। Just cut it. Okay. ये जो है बहुत लिमिटेड क्वालिटी का कॉर्ड है, कोई मेरा कुछ प्रॉब्लम तो नहीं कॉर्ड में। ओके गाइस, कॉर्ड बहुत बड़ा है, वर्किंग कंडीशन में, ठीक है। ओके, जस्ट ये बताना चाहते थे हम आपको। और ये जो है ये फिर से रजिस्टर्ड वारंटी स्टैंड साइन एंड स्टैम्प डेट लिखा है, स्कैन में इससे हम वारंटी क्लेम कर सकते हैं, राइट। और इस पे जो प्राइसिंग लिखे है वो प्राइसिंग यहाँ पे लिखी नहीं है। 1M का क्या 1M लेंथ का क्या है, 3.0 मैक्स आउटपुट है, टीपी कुकिंग है। और इसमें जो लिखा है 6 months वारंटी लिखा है। और जो यहाँ पे MRP लिखी है वो जो लिखी है हमने देख सकते हैं, वो लिखी है 399 और 6 months वारंटी। और यहाँ पे 1M लेंथ 3.0 मैक्स आउटपुट लिखा है और 1M लेंथ लिखी है, राइट।
तो स्कैनर से हम इसका तो 40 ग्राम वेट है, साइज भी लिखा है और यह है हमारा कॉर्ड। ओके चलो, थैंक यू।